सो गाइज वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और मैं आशा करता हूँ कि इसे घर में सब बढ़िया चल रहा होगा, आपका बढ़िया मजा। तो इस बीट बॉक्सिंग ट्यूटोरियल की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कॉफ स्नेयर और एश स्नेयर कैसे करते हैं। तो आइए देखते हैं। तो दो टाइप के स्नेयर होते हैं, एक कॉफ स्नेयर से, एक होता है ESH स्नेयर, एक होता है तो सबसे पहले कॉफ स्नेयर करते कैसे। तो सबसे पहले वो नहीं होता जैसे भूत होते हैं, भूतों की जैसे सीरीज जैसे उसमें होते हैं, जैसे टीवी में दिखाते हैं एकदम पहले हवा की आवाज जैसे भूत एकदम यहाँ आ जाता है, तो ऐसा आता है, जोर से सांस लेने की आवाज आती है, ऐसे करना है। ऊपर से आपको प्रिटेंड करना है कि आप छींक वो कर रहे हो, क्या कहते हैं, खांस रहे हो। और इसके साथ आपको मिक्स कर देना है। तो कैसे कैसे तो इसकी मैं एक बीट बताता हूँ। जैसे ये हो गई एक बीट, और इसकी दूसरी बीट जैसे तो ये हो गया कॉफ स्नेयर। तो अब दूसरी साउंड है एश स्नेयर, ESH। तो इसको कैसे करते हैं, इसमें क्या करना है, आपको जैसे खांसना है मतलब पहले और SH मिला देना है, मतलब श की साउंड, प्लस इसको और जोर से करना है, मतलब पेट की जान लगा के। तो इसकी बीट बताता हूँ। जैसे पहले जैसी कॉफ स्नेयर की थी वैसी इसकी। दूसरी बीट सो गाइस बस इतना ही है कॉफ स्नेयर और उसके वेरिएशन एश स्नेयर में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो गाइस तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर कर दें। तब तक के लिए बाय बाय दें।